गुड मॉर्निंग गाइज, लुक एट देयर ट्रैवल केज। इसी केज में मैं इन लोगों को लेके आया। आज तो ये लोग काफ़ी कंफर्टेबल भी हो गए। लुक एट यूकी, कितना अच्छे से खाना खा लिया, देन पानी भी पी लिया। सेम गोज़ फॉर शीरो ऑल्सो। खाना खाने के बाद यूकी एंड शीरो हम लोगों के साथ बाहर जाके काफ़ी देर चिल किया एंड पहाड़ को काफ़ी अप्रिशिएट करने के बाद, थोड़ा खेलने के बाद, ये देखिए ये दोबारा घर पे आके थोड़ी देर चिल करने लग गया। ऐसा ही होता है पहाड़ में। चलो आप लोग भी चिल करो।